तो हेलो दोस्तों, नमस्ते, प्रणाम। कैसे हो आप लोग? आप लोग भी ठीक होंगे, हम भी ठीक हैं। तो दोस्तों, करते हैं आज की शुरुआत। तो देखिए, ये अभी सो रखे हैं, कैसे खरांटे मार रहे हैं। और बाहर धूप लग चुकी है। थोड़ी देर पहले बादल लग रखे थे, तो अभी धूप लग गई। तो दोस्तों देखिए, इतनी सब्जी हो रखी थी, तो ये आज बनाऊंगी मैं दिन में। बाद में बनाऊंगी सब्जी, हरी सब्जी। ये देखिए दोस्तों, बहुत गर्मी हो गई। ठंडा भी है पर गर्मी भी हो रही है धीरे धीरे, थोड़ा थोड़ा। कभी धूप, कभी छाँव हो रही, कभी बादल आ रही। कुछ पता नहीं चल रहा इस मौसम का। ये देखिए मेरी मम्मी, ये देखिए। ये देखिए चैनी दोस्तों, सुबह निकाले मैंने, इतने डरी थी। देखिए दोस्तों, यात्रा खुलने के लिए 4-5 दिन बाकी हैं अभी। और अभी से देखिए रोड में बहुत सारी गाड़ियाँ जा रही हैं। तो मैं बनाती हूँ अब दिन का खाना, लंच। और सिमी कर रही होगी सिलाई, तो मैं खाना बनाने की तैयारी करती हूँ।